और मैं इस वक्त आ गया हूँ कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। मलेशियन एयरलाइन से मैं इस टाइम ऑन बोर्ड हो चुका हूँ। कुआलालंपुर का ट्रिप एंड हो रहा है और मैं इस वक्त आ गया हूँ कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। फ़्लाइट है मेरी मलेशियन एयरलाइन के साथ बैंकॉक के लिए, थाईलैंड। तो सिंगापुर से अब कुआलालंपुर, कुआलालंपुर से अब मुझे आज रात मेरी 10 बजे फ़्लाइट है, अभी 7:30 हो रहे हैं। तो बैंकॉक जाना है मुझे। बैंकॉक के लिए मलेशियन एयरलाइन से मैं इस टाइम ऑन बोर्ड हो चुका हूँ। फ़्लाइट में आ गया हूँ। अभी फ़्लाइट डिले हो गई है 15-20 मिनट। तो ऑलमोस्ट अभी 10:10 हो रहे हैं रात के। और मैक्सिमम अभी बोर्डिंग शुरू हुई है तो 15 मिनट तक टेक ऑफ कर जाएगा। और मलेशियन एयरलाइन अच्छी है, इनका ये 321 नेओ है ISES, बिजनेस क्लास भी है और एयरक्राफ्ट भी अच्छा है। इसमें एंटरटेनमेंट सब कुछ अवेलेबल है। हेडफोन्स यूजुअली मैंने नहीं देखा कि ये अवेलेबल हो A321 नेओ में। तो मैंने ट्रैवल नहीं किया इतना ज़्यादा, लेकिन अभी तक जितना मैंने ट्रैवल किया है तो मैंने शॉर्ट सेक्टर में ऐसी फ़्लाइट नहीं देखी है। तो मलेशियन एयरलाइन अच्छी है, आपको भी दिखाते हैं। एयरलाइन अच्छी है, आप इसमें देखें जैसे सीट्स में सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, हेडफोन है और सब अवेलेबल है। तो दिस इज़ गुड। और टिकट भी इसकी महंगी नहीं है, सेक्टर भी शॉर्ट है, 2 घंटे की फ़्लाइट है। तो बस अभी टेक ऑफ करते हैं। तो टेक ऑफ करने के बाद हम बैंकॉक पहुँचेंगे। बैंकॉक पहुँच के आपको सारा बताऊंगा। वहाँ बैंकॉक का एयरपोर्ट कैसा है, काफ़ी बड़ा एयरपोर्ट है, वो भी बड़ा बिजी एयरपोर्ट है, वर्ल्ड की बिजी एयरपोर्ट है। बैंकॉक का भी एयरपोर्ट आता है, तो आपको वो एयरपोर्ट भी दिखाऊंगा। फिर यहाँ से वहाँ आगे इमिग्रेशन की क्या रिक्वायरमेंट है, वो क्या पूछेंगे, क्या प्रोसेस है, वो सब आपको अपडेट करूँगा। तो और वहाँ से फिर एयरपोर्ट से कितना होटल का रास्ता है, तो सब आपको अपडेट करूँगा। ठीक है, सी यू गाइस अगेन। जब मैं पाकिस्तान ट्रैवल किया है 3 बार में, इसमें ये कॉन्फिगरेशन की सारे
4 कंट्रीज एक साथ कर रही हूँ। आई विल रिकमेंड यू कि वंस मलेशियन एयरलाइन पे एक दफ़ा ट्रैवल जरूर कीजिएगा। मैंने सिंगापुर एयरलाइन का भी जो हमारे बॉस हुए हैं और उसके आर्टिकल्स भी पढ़े हैं, तो सिंगापुर एयरलाइन भी बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन वो थोड़ी एक्सपेंसिव थी तो मैं उसको अफोर्ड नहीं कर सकता था, तो मैंने वो बुक नहीं की। बट इन फ्यूचर अल्लाह ताला ने थोड़े से और पैसे दिए तो फिर ज़रूर सिंगापुर एयरलाइन पे ट्रैवल करना है इंशाल्लाह। कनेक्टिंग में करें, शॉर्ट सेक्टर में करें, लेकिन ट्राई करें अगर अफोर्डेबल हो तो। अब ये देखिए नेक्स्ट सर्विस स्टार्ट हो गई है। इसके अंदर जो नेक्स्ट सर्विस के अंदर टी, कॉफ़ी, ग्रीन टी, पिंक टी, वो सारी टी अवेलेबल है इनके पास। डिस्पोजेबल कॉफ़ी सब अवेलेबल है, तो सब सर्व करें। बियर है इनके पास, वाइन है, सब जो अमेजिंग मेरे ख्याल से कि बहुत अच्छी सर्विस है। जहाज़ छोटा है, मैं उस चीज़ को देख रहा था कि शॉर्ट सेक्टर है और जहाज़ भी छोटा है, और जो ऑप्शन है वो मैंने ये सारी ऑप्शन सिर्फ एमिरेट्स के बोइंग 777 में देख रखी है, या तो मैंने ज़्यादा अभी ट्रैवल नहीं किया है। और मुझे ये भी पता है कि जो यूरोपियन सेक्टर में कुछ एयरलाइंस हैं, लो बजट एयरलाइंस, उनमें ये ऐसी ऑप्शन अवेलेबल हैं। हरियाणा एयर है, जेट स्टार है, आई थिंक मलेशियन एयरलाइन जो छोटे जहाज़ हैं उनमें बहुत अच्छे ऑप्शन आप अभी क्रू की सर्विस देख लें, प्रोवाइड कर रहे हैं, तो अभी इसमें सारे ऑप्शन अच्छे हैं और वेरी इंटरैक्टिव विद पैसेंजर्स, बहुत एक्टिव हैं और बहुत प्रोफेशनल। तो आपको अपडेट करता हूँ, अभी सोया नहीं हूँ जहाज़ का, अभी मैं एक राउंड लगाता हूँ, आपको पूरा व्यू दिखाऊंगा। ठीक है, मैं ज़रा आप चाय ले लूँ, पहले इसको बेस दे देते हैं, इसके बाद थैंक यू। तो इनको मैंने अपनी डिश दे दी है, तो उसके बाद ये टी सर्व करेंगी। यार बहुत ज़बरदस्त भाई, मलेशियन एयरलाइन लाजमी ट्राई करनी है। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, अगर कोई ट्रैवल करेगा तो मेरी रिकमेंडेशन ये है कि आप ट्रैवल करें, ठीक है। बस इसकी टिकट इतनी एक्सपेंसिव नहीं होती है। अगर आप 1 महीना पहले बुक करते हैं तो ये आपको, फॉर एग्जांपल अगर आप कोलालमपुर से बैंकॉक जाना चाह रहे हैं तो ये आपको 250 दिरहम्स में मिलेगी, जो कि पाकिस्तानी 7-8 हज़ार रुपये होते हैं। और मैंने बुकिंग लेट की, मैंने गलती की, तो मैंने ट्रैवल करने से 4 दिन पहले बुकिंग की, क्योंकि मैं पाकिस्तान गया हुआ था, तो पाकिस्तान में टाइम नहीं मिला बुक करने का। तो आने से पहले, दुबई आने से 3 दिन पहले मैंने बुक की और फ़्लाइट मिली थी 3 दिन बाद थी, तो मैंने फ़्लाइट बुक की और मुझे ये फ़्लाइट पड़ी 530 दिरहम्स की, जो कि नॉर्मली 250 दिरहम्स से ज़्यादा की नहीं होती है। तो चलें, खैर कोई बात नहीं, एक्सपीरियंस हो गया। बट आप लोग भी रिकमेंड करूँगा कि अगर आपने कंट्री से कनेक्टिंग फ़्लाइट्स लेनी है, लेओवर्स डाल के फ़्लाइट लेनी है, तो मलेशियन एयरलाइन इज़ द बेस्ट। ओके, दे आर वेरी गुड। चलें, अभी राउंड लगाता हूँ, फिर आप लोगों के पास आता हूँ।